नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हेल्थ एक्साइटमेंट के एक और शानदार और सेहत से भरपूर वीडियो में, जहां मिलते हैं आसान नुस्खे और ज़बरदस्त हेल्थ टिप्स बिल्कुल आपके लिए। अगर आपको खांसी की शिकायत रहती है, चाहे आपकी खांसी कुछ दिन से हो या बहुत पुरानी हो, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा बताने वाला हूँ। एक ऐसी होम रेमेडी बताने वाला हूँ जिसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी बहुत ही तेज़ी से और बहुत ही आसानी से ठीक होने लगेगी। नुस्खा जो मैं आपको बताऊंगा यह सूखी खांसी और कफ वाली खांसी दोनों में ही इफ़ेक्टिव है और आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देती है। अगर आप तरह तरह की दवाइयों को इस्तेमाल करते करते थक गए हैं, सिरप भी पीते पीते आप थक चुके हैं, तो एक बार इस नुस्खे को जरूर ट्राई करना। आई एम श्योर कि आप इससे डिसअपॉइंट नहीं होंगे और आपको रिजल्ट बहुत ही बढ़िया मिलेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, खांसी का नुस्खा जो आज हम बनाने वाले हैं, यह आप बड़ों को भी दे सकते हैं और बच्चों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपको सिर्फ 5 इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ेगी और यह पांचों इंग्रेडिएंट्स आपको आराम से अपने किचन में मिल जाएंगे। सबसे पहली चीज़ जो आपको इसमें चाहिए वो है काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। दोस्तों, काली मिर्च जो होती है इसके अंदर एक्सपेक्ट्रेंट प्रॉपर्टीज होती है। एक्सपेक्टेड प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि आपके सीने के अंदर जमा जो कफ होता है, बलगम जो चिपक जाता है आपकी सांस की नलियों में, उसको यह पतला करके साफ करके बाहर निकालने का काम करती है, जिससे आपके सांस की नलियां साफ होती हैं, इन्फेक्शन दूर होता है और आपकी खांसी को कम करने में आपको मदद मिलती है। दूसरी चीज़ जो इसमें आपको इस्तेमाल करनी है वो है काला नमक। काला नमक सभी तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स में आपको फ़ायदा देता है। काला नमक सूखी खांसी को भी कम करता है और बलगम वाली कफ वाली खांसी में भी आपको काफ़ी ज़्यादा आराम देता है। ये बेसिकली आपके सांस की नलियों को रिलैक्स करने का काम करता है, क्योंकि अक्सर क्या होता है जब आपको पुरानी खांसी होती है तो उसकी वजह से आपकी जो सांस की नलियाँ होती हैं, रैंकी होते हैं, वह कांस्टेंट हो जाते हैं, उसमें जकड़न पैदा हो जाती है। तो काला नमक इस जकड़न को दूर करता है, उसी को रिलैक्स करता है, सांस की नलियों को, और उसकी वजह से आपको सांस लेने में भी आराम होता है और आपकी खांसी भी कम होने लगती है। तीसरी चीज़ आपको चाहिए अजवाइन। अजवाइन भी आपके चेस्ट कंजेशन को दूर करने के लिए और खांसी जुकाम को ठीक करने के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इसके अलावा आपको चाहिए हरी इलायची यानी छोटी इलायची। छोटी इलायची के अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज होती है जो कि आपकी थ्रोट इन्फेक्शन को दूर करती है, आपके चेस्ट को शुद्ध करती है, सीने के अंदर जो बलगम जम जाता है उसको ठीक करती है और आपको खांसी जुकाम में भी काफ़ी ज़्यादा इससे फ़ायदा मिलता है। लास्ट में जो आखिरी चीज़ आपको चाहिए वो है अदरक यानी जिंजर। अदरक के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होती है जो कि आपके चेस्ट के कंजेशन को दूर करती है, आपके अंदर जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको दूर करती है, आपके फेफड़ों के अंदर सूजन हो जाती है उसको कम करने का काम करती है, आपके सांस की नलियों को शुद्ध करती है, मुलायम करती है, चिकना करती है, आपके फेफड़ों के अंदर जो बलगम जमा होता है उस बलगम को साफ करने का काम करती है और अलग अलग तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को ठीक करने में भी आपको काफ़ी ज़्यादा सहायता करता है। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए 1/4 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, 1/4 टीस्पून आपको चाहिए काला नमक, 1 टीस्पून आपको चाहिए अजवाइन, 4 टीस्पून आपको चाहिए पिसा हुआ अदरक और 4-5 आप ले लीजिए छोटी इलायची और इस इलायची की आप बीज निकाल के रख लीजिए, उसका छिलका आपको इस्तेमाल नहीं करना है। इन सभी चीज़ों को आप आपस में अच्छी तरह से मिला लीजिए और उसके बाद आप लीजिए 5 टेबल स्पून गुड़। इस 5 टेबल स्पून गुड़ को आप एक नॉन स्टिक कढ़ाई के अंदर डालिए और उसके अंदर थोड़ा सा आप पानी डाल दीजिए ताकि ये चिपके ना। कढ़ाई में इसको आप धीमी आंच पे गैस के ऊपर रख दीजिए और जब ये आपका गुड़ पिघल जाए तो इसके अंदर आपको डालनी है ये सारी चीज़ जो आपने अभी आपस में मिलाई थी। यह जो गुड़ है आपका दोस्तों, इसको ज़्यादा आपको नहीं पकाना है, क्योंकि ज़्यादा अगर आप इसको पका देंगे, इसको जला देंगे तो ये कड़वा हो जाएगा और आपको टेस्ट में बहुत बुरा लगेगा। इसलिए बिल्कुल हल्का सा जब वो पिघलना शुरू हो जाए तो आपको यह सारी चीज़ डालनी है और डालने के बाद सिर्फ 1 से 2 मिनट इसको आपको पकाना है। अगेन आपको यह ध्यान रखना है कि आपकी गैस की आंच जो है वो धीमी रहनी चाहिए और गुड़ जो है वो जलना नहीं चाहिए। अच्छी तरीके से इसको आप पका लीजिए
और उसके बाद इसको आप एक कांच के जार के अंदर निकाल के रख लीजिए। इस नुस्खे को आपको लेना है आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच रात को सोते समय। सुबह में आप इसको किसी भी टाइम ले सकते हैं, लेकिन रात को आप इसको सोते टाइम ही लें। और जब भी इसको आप लें तो हमेशा गर्म पानी से इस्तेमाल करें। इसको लेने के बाद आपको कोई ठंडी चीज़ या कोई खट्टी चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी है, और इसके साथ स्मोकिंग वगैरह का भी आपको परहेज रखना है। अगर आपको ज़्यादा खांसी कभी कभी हो रही है तो आप इसको कभी भी ले सकते हैं, यानी जब ज़रूरत हो तब भी ले सकते हैं। इसको लेने से विदिन 10 मिनट्स आपकी खांसी जो है वो कम होनी शुरू हो जाएगी। और अगर आपको क्रॉनिक कफ रहती है, पुरानी खांसी है, तो आप इसको 3 से लेकर 7 दिन तक इस्तेमाल कीजिए। 3 से 7 दिन में आपको काफ़ी ज़्यादा खांसी में राहत मिल जाएगा। अगर खांसी बहुत ही ज़्यादा पुरानी है या बहुत ही ज़्यादा शिद्दत के साथ आपको होती है तो आप इसको 7 दिन से ज़्यादा भी ले सकते हैं, 21 दिन या फिर 1 महीना तक भी ले सकते हैं। कोई नुकसान इससे आपको नहीं होगा। दोस्तों, यह नुस्खा जो मैंने आपको बताया है ये आप चाहें तो बच्चों को भी दे सकते हैं, लेकिन 10 साल से छोटे बच्चों को इसको नहीं देना है। 10 साल से लेकर 16 साल तक के जितने बच्चे होते हैं उनको अगर आप इसे देना चाहते हैं तो आपको 2 आधी कर देनी है, यानी आधी चम्मच की जगह आपको 1/4 चम्मच बच्चों को देना है। चम्मच यानी टी स्पून। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी, और ये नुस्खा जो आज मैंने आपको बताया ये आपकी खांसी को दूर करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे सबके साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।